दोस्तों, क्या आपके घुटनों में कड़कड़ की आवाज़ आती है, चलते उठने बैठने में तकलीफ होती है और इस कटकट की आवाज़ के साथ आपको घुटनों में सूजन और दर्द है? आपने इस समस्या को लेकर अपने ऑर्थोपेडिक डॉक्टर को विजिट की है और ऑर्थोपेडिक डॉक्टर ने कहा है कि आपके घुटने के बीच का ग्रीस कम हो चुका है, इसका लुब्रिकेशन कम हो चुका है। तो बताऊंगा कुछ ऐसे होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जो आपके इस दिक्कत को दूर कर सकते हैं और आपके घुटने के लुब्रिकेशन को सही कर सकते हैं। इसके लिए आपको इस्तेमाल करनी है सिम्फेटम मदर टिंचर। सिम्फेटम मदर टिंचर की 20-20 बूंद आधा कप पानी में डालकर दिन में 2 बार इस्तेमाल करनी है और साथ ही साथ इस्तेमाल करना है ऑर्थोमू ऑयल और ऑर्थोमू स्प्रे। ये दोनों में मौजूद इंग्रेडिएंट्स अपने घुटनों के ऊपर मौजूद दर्द, सूजन, अकड़ान को कम करने में आपकी काफ़ी ज़्यादा मदद कर सकती है। दोस्तों, इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल करें और अपने घुटने के दर्द से छुटकारा पाएं।